आसंता काली सुधा आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि संभावना 15 जिले में घड़घड़ी सह प्रबल छेचिब वर्षा। 15 जिलावासी हो जातु सावधान। घूर्णिबलय प्रभाव में आसंता 18 तारीख जाए वर्षार मिल मुक्ति। राज्य में मौसम प्रभाव में वर्षा जारी रही। भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र सूचना अनुसार मंगलवार सुधा उत्तर बंगोपसागर में आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि होबार संभावना रही। यार प्रभाव में 15टी जिले में घड़घड़ी सह वर्षा होगा नहीं सतर्क सूचना जारी कर झारखंड और पूर्व बांग्लादेश एवं यार पार्श्ववर्ती अंचल में सक्रिय थिबारु घूर्णिबलय आसंता 18 तारीख जाए राज्य में वर्षा लगी रहिबो। केतेक जिले में प्रबल वर्षा संभावना थिबारु भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु येलो वार्निंग जारी करा जायछि। तेबे आज बिजुली घड़घड़ी सहित मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर बरगड़ जिले में प्रबल वर्षा होइपारे। यह सहित 14 रु 15 तारीख जाए सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगड़ और संबलपुर जिले में वर्षा पाई सतर्कता जारी होइछि। अन्य पक्षरे राज्य में नियंटिया वर्षा परिस्थिति जारी रही। गत जून 1 आज पर्यंत स्वाभाविक वर्षा ठारू 9% कम वर्षा होइछि। एही समय मध्य 10टी जिले में नियंटिया वर्षा होइतिबा पाणीपाग केन्द्र पक्षरु सूचना मिलिछि। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज 95 ओडिया। देश विदेश कोण अनुकोण टेक्निक खबर देखंतु आम सह यूट्यूब फेसबुक और इंस्टाग्राम रे आमको देखंतु लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को आद्यम भूलंतुनी।